एंगल ग्राइंडर का रोटर हो चुका है प्ले। तो आज हम आपको इसको रिपेयर करने वाले हैं और आपको भी दिखाएंगे स्टेप बाय स्टेप किस तरह से आप भी कर सकते हैं। इस तरह से अगर एंगल ग्राइंडर का रोटर प्ले हो जाए तो सबसे पहले इसके हमें खोलना होता है। इसके बाद इसकी शाफ्ट को यहाँ से हम निकाल लेंगे। इसमें जो प्रॉब्लम होता है, इसके अंदर होता है एक बेयरिंग, और ये बेयरिंग लूज़ होने की वजह से ये हमारा रोटर जो है, ब्लेड जो है इस तरह से प्ले होता है। उसके बाद ग्राइंडर से हमारा इस तरह से आवाज़ आने लगती है। तो इनको जिस तरह से हमें खोलना है उसी तरह से भी इसी तरह से लगाना है। यहाँ पर देख सकते हैं ये जो बेयरिंग है ये लूज़ हो चुका है जिसकी वजह से, और यहाँ पर हमने सेम बेयरिंग अब डाल दिया है। फिर से हम इसको फिटिंग कर देंगे। देख सकते हैं अभी इसमें कोई भी प्ले नहीं है, और यहाँ पे हम लगा के एक बार चेक करेंगे। देख सकते हैं